سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين میں کو پاک محمد عربی دے فرمان سنے دے موت آوے جیندی ذات قدیر ہے ہر شے تے اوندی شان سنے دے موت آوے میری یار دعا قبول تھیوے اذان سنے دے موت آوے ساہ نکلے کاسر سجدے وچ قرآن سنے دے موت آوے انتہائی قابل احترام معزز سامعین کرام دوستو بزرگوں اور بھائیوں نبی کریم امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی زندگی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سنت اور آپ دا طریقہ میرے اور تہاڈے واسطے اللہ رب العالمین نے آئیڈیل بنا لیتا ہے اور بہترین نمونہ بنا لیتا ہے جڑا جڑا بندہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سنت دے مطابق عمل کرے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے طریقے دے مطابق زندگی گزارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے دسیاں ہویاں نصیحتاں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے فرامین دے مطابق اپنی زندگی بسر کرے او بندہ این جہان اچ وی کامیاب ہے اور آخرت والے جہان اچ وی کامیاب ہے کیوں کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ہر بات دے اندر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے ہر قول دے اندر ہر عمل دے اندر آپ دے ہر طریقے دے اندر امت دی خیر موجود ہے اور امت دے واسطے بھلائی موجود ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ہر بات امت دے واسطے رحمت اور برکت دا ذریعہ ہے کوئی بھی بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ایسی نہیں جڑی بات انسانیت دے مخالف ہوئے اور جڑی بات انسانیت دے نقصان اندر ہوئے بلکہ اللہ رب العالمین نے تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجے سارے جہان واسطے رحمت بنا کے بھیجے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیاں باتاں اور آپ دیاں حدیثاں جانوراں دے بھی مخالف نہیں بلکہ جانوراں دے بھی حق کے چل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جانوراں دی بھی ہمدردی اور خیر خائی دا حکم ارشاد فرمایا اور ہی چیز دی تعلیم دیتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی کوئی بھی بات انسانیت دے مخالف ول کیویں ہو سکدی ہے لہذا این بات تو یہ بات معلوم ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ہر بات دے اندر اور ہر قول دے اندر اور ہر طریقے دے اندر اور ہر عمل دے اندر امت دے واسطے خیر اور بھلائی موجود ہے این حوالے نال کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں صرف ایک حدیث میں تساں آپ دے سامنے پیش کرن دا ارادہ رکھدا دعا ہے اللہ رب العالمین تو کہ اللہ تعالیٰ سمجھ سمجھا کے عمل کرن دی توفیق عطا فرماوے حدیث دے راوی سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرمیدن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بندے کو کچھ نصیحتاں فرمیندے بیٹھے میں اللہ دے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے قریب تھی گیا او باتاں او نصیحتاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیا میں یاد کیتیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اپنے دور دے لوگاں تک پہنچائیں اور روایت با روایت او چل دیا ہویا نبی علیہ السلام دیا نصیحتاں تہاڈے اور میرے تک پہنچ چکے گویا کہ
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया वो नसीहत तुआकू भी हैं और मैकू भी हैं। वो कड़िया नसीहत हैं? अल्लाह ताला दे महबूब पैगंबर इमाम उल अंबिया इमाम उल हुदा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सारे दूध पाक पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है उनकी अजमत है क्या अकल है रान है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है आप हैं आलिमों आलमों के नबी आप हैं आलिमों आलमों के नबी रब के बाद हर जगह आपका नाम है रब के बाद हर जगह आपका नाम है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है उनकी अजमत है क्या अकल है रान है आपकी शान कहने से कासिर हूँ मैं आपकी शान कहने से कासिर हूँ मैं आपकी शान में उतरा कुरान है आपकी शान में उतरा कुरान है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है उनकी अजमत है क्या अकल है रान है उनकी अजमत है क्या अकल है रान है हाथ उठते हैं गर इब्राहिम के अगर हाथ उठते हैं गर इब्राहिम के अगर भेज नस्ल से मेरी मेरा अरमान है भेज नस्ल से मेरी मेरा अरमान है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है उनकी अजमत है क्या अकल है हैरान है क्या अजब मर्तबा क्या अजब शान है अल्लाह ताला दे महबूब पैगंबर इमाम उल अंबिया इमाम उल हुदा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने फरमाया इगतानिम खमसन कबल खमसन आप सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने फरमाया पांच चीजा को पांच चीजा तो पहले कीमती समझना है पांच चीजा दी पांच चीजा तो पहले कदर करनी है पांच चीजा को पांच चीजा तो पहले गनीमत समझना है हजरते दीवाकार पल्ले बद के वजो नबी पाक दी हदीस पाक याद करके वजो नबी पाक दी हदीस पाक जी हदीस पाक के मुताबिक बंदा अपनी जिंदगी चा गुजारे जी हदीस पाक के मुताबिक बंदा अपनी अमल चा शुरू कर ले बंदा अपनी जिंदगी का निजाम चा बनावे जी हदीस के मुताबिक बंदा अपने घर के मामूला चा बनावे उन बंदे की दुनिया भी कामयाब है और आखरत भी कामयाब है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया पांच चीजा को पांच चीजा तो पहले कीमती समझना है गनीमत समझना है उन्हां विचों सब तो पहली चीज क्या है आप सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने फरमाया शबाब का कबला हरम एक जे अल्लाह पाक तो अपू जवान
जवानी अता फरमा देवे, जवानी अल्लाह पाक दा अता करदा बहु वड़ा इनाम है, जवानी अल्लाह पाक दी अता करदा बहु वड़ी नेमत है, जवानी दी नेमत दा कोई मुकाबला नहीं। ए बुजुर्गों को पूछो जवानी कितनी बड़ी नेमत है, जे इवें समझ ना आवे अल्लाह दे कुरान ते जरा गौर करो, अल्लाह दा कुरान जवानी वाली नेमत दा जिक्र पिया करेंदा है। अल्लाह फरमाउंदा है अल्लाहु अल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफिन सुम्मा जाला मिन बादी ज़ौफिन कुव्वा सुम्मा जाला मिन बादी कुव्वतिन ज़ौफा व शैबा। लोगो अल्लाह ओ ज़ात है जड़ी ज़ात ने तुहानू पैदा कीता है, जेड़े वेले अल्लाह ने तुहानू बनाए ते पैदा कीता है, तुसां पैदाइश दे वक्त बहु कमजोर आवे। सुम्मा जाला मिन बादी कुव्वतिन, अल्लाह पाक ने ऊ कमजोरी को अल्लाह पाक ने कुव्वत ते ताकत दे अंदर तब्दील फरमाए, यानी जवानी अता फरमा दी है। वाल अल्लाह पाक ने एक वक्त दे अंदर ऊ कुव्वत ते ताकत को दोबारा कमजोरी दे अंदर तब्दील कर दिता है। इतों त्रै दौर जिंदगी दे बयान होए न, पहला दौर बचपन का दौर है जो कि कमजोरी वाला दौर है, और आखिरी दौर बुढ़ापे और बुजुर्गी का दौर है जो कि कमजोरी वाला दौर है, दरमियाना दौर बंदे का जवानी वाला दौर है जो कि कुव्वत ते ताकत वाला दौर है। यानी जवानी अल्लाह की बहु वड़ी नेमत है। ई वजह कुल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने फरमाया शबाब का कबला हरमक, जे अल्लाह पाक जवानी दे देवे बुजुर्ग बुजुर्गी दे आवण तो पहले पहले, बुढ़ेपे दे आवण तो पहले पहले अपनी जवानी की कदर करनी है। लोगो जवाना दा मुआशरे की तरक्की दे अंदर एक अहम किरदार आउंदा है, कई भी कौम दे उरूज और ज़वाल दे अंदर जवाना दा इंतहाई अहम किरदार आउंदा है। जिहड़ी कौम दे जवाना दी जवानी ठीक होवे ओ कौम हमेशा उरूज ते वेंदी है, और जिहड़ी कौम दे जवान खराब हो वञन ओ कौम हमेशा ज़िल्लत और पस्ती दा शिकार होंदी है। अज साडे मुआशरे दे अंदर जवाना अपनी जवानी दा मकसद भुला दित्ता है, अज साडे मुआशरे दे अंदर जवाना अपनी जवानी दी कदर खत्म कर छोड़ी है, अज साडे मुआशरे दे अंदर जवान अपनी जवानी दी अहमियत को भुल गए। हालांकि जवानी बड़ी कीमती चीज है, हालांकि जवानी बड़ी अहमियत वाली चीज है, अज दे जवान दी जवानी टिकटॉक दी नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी व्लॉग्स दी नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी स्टेटस दी नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी मुसीकी दी नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी डोड़े ते माहिए ते टप्पे दी नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी यूट्यूब ते फेसबुक दी नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी मजाक दे नजर हो गई है, अज दे जवान दी जवानी खेल ते तमाशे दी नजर हो गई है। अज मस्जिद दे अंदर आओ सुबह दी अजान होवे या सुबह दी नमाज होवे, बुजुर्ग बाबा उठे ना ते मस्जिद च अजान देवण वाला कोई नहीं आउंदा, जे बुजुर्ग बाबा सुबह दे वक्त ना उठे मस्जिद दा दरवाजा खोलण वाला कोई नहीं आउंदा, जे बुजुर्ग बाबा सुबह दे वक्त मस्जिद दे अंदर ना आवे मस्जिद च नमाज पढ़न वाला कोई नहीं आउंदा। तुसां जलसे ते भी वंजो ते ज्यादातर बुजुर्ग बैठे होंदन, जवानां दी कसरत नजर नहीं आउंदी, खेल ते तमाशे जवानां दी कसरत मस्जिद दे अंदर नजर नहीं आउंदे, जवान जलसे दे अंदर नजर नहीं आउंदे, जवान सियासी नारे होवन ते मुजाहिद बणे वधन, जे दीन इस्लाम दी बात होवे दीन दे तहफ्फुज़ दी बात होवे जवानां दी जवानी ज़ाय हो चुकी है, दीन ते कुर्बान नहीं आउंदी पई। ई वजह कुल अल्लाह दे सोहणे नबी पाक ने फरमाया शबाब का कबला हरमक, अल्लाह दे पैगंबर ने सब तो पहली नसीहत भी आ फरमाई है, जे अल्लाह पाक तुहानू जवानी दे देवे बुजुर्गी दे आवण तो पहले पहले, बुढ़ेपे दे आवण तो पहले पहले, कमजोरी दे आवण तो पहले पहले अपनी जवानी की कदर करनी है। जवानी बंदे की जिंदगी का कीमती दौर है, अपनी जवानी की कदर किवें करनी है। लोगो आओ मैं तुहानू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम दे एक नौजवान सहाबी की बात सुनावा। अल्लाह दे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम दे प्यारे सहाबी हैं जिन्हों का नाम सैयदना हजरत अमर इब्ने आस रज़ी अल्लाहु अन्हु है, जलीलुल कदर सहाबी हैं नबी पाक दे। अल्लाह दे महबूब पैगंबर दे कोल आए बैठे ते अपने पुत्र की शिकायत बैठे लेंदन, अपने बेटे की शिकायत बैठे लेंदन, जेड़ा शिकायत लावण वाले लोगो ओ भी नबी पाक दा सहाबी है, ते जेंदे खिलाफ शिकायत पई लगदी है ओ भी अल्लाह दे पैगंबर दा सहाबी है। बाप अपने बेटे की शिकायत नबी पाक को लावण आया बैठे, अब्बा अपने पुत्र की शिकायत अल्लाह दे पैगंबर
पैगंबर को ना मनाया बैठे। ये चोरी दी शिकायत नहीं लोगो, ये डकैती दी नहीं शिकायत नहीं लोगो, ये कहीं दा घर भन्नन दी शिकायत नहीं लोगो, ये बदतमीजी ते बदअखलाकी दी शिकायत नहीं लोगो। जरा शिकायत ते गौर कराए अल्लाह दे महबूब पैगंबर को। सैयदना हजरत उमर इब्ने आस रजी अल्लाह अन्हु अर्ज करन लगे, अल्लाह दे महबूब पैगंबर, मेरा बेटा अब्दुल्ला जड़े वेले जवान होए, मैं अपने पुत्र दी जवानी दी कदर दी खातर अपने पुत्र दी शादी कर ली थी। जड़े वेले मैं अपने पुत्र दी शादी की थी है, चंद निहारा गुजरन तो बाद, कुछ नी गुजरन तो बाद, नूं आखिर साढ़े घर दे अंदर साड़ी धी बन के आई आई, मैं सौराम उहदे बाप दी जगह ते आम। अल्लाह दे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम, मैं अपनी नूं कोलों अपनी बेटी बना के सवाल कीता, आखिर तू जो साढ़े घर दे अंदर आई है, साढ़े घर दा माहौल तैनूं किवें लगा है, साढ़े घर दा निजाम तैनूं किवें लगा है। या रसूल अल्लाह, मेरी बहू ते मेरी नूं, मैं कुछ जवाब दिता, तुहाडे घर दा माहौल बहुत अच्छा है, तुहाडे घर दा सिस्टम बहुत अच्छा है, तुहाडे बेटे दा अखलाक भी आला है, तुहाडे बेटे दा किरदार भी आला है, लेकिन तुहाडे पुत्र कोलों मैं कोई शिकायत है। अल्लाह दे पैगंबर, जिहड़े वेले मैं अपनी बहू ते नूं दी शिकायत सुनी है, मैं हैरान हो गया, ही वजह कोल मैं तुहाडे कोल आया बैठा, मेरे पुत्र को सदो आ ते शिकायत दा इजाला करो, मेरे पुत्र को सदो आ ते पुछो आखिर वजह क्या है, शिकायत क्यों है, हुण मेरी तरफ तवज्जो कराए, शिकायत क्या है। अल्लाह दे पैगंबर, मैं अपनी नूह दे कोलों जड़े वेले सवाल कीता, मेरी नूह ते मेरी बहू मैं को जवाब देन लगी, ऐ प्यारे बाबा जान, तुहाडे बेटे दा किरदार ते अच्छा है, लेकिन तुहाडे बेटे च कमजोरी ते कमी है, केड़ी कमजोरी ते केड़ी कमी है। जवाब देन लगी, जड़न दी मेरे नाल शादी थई है, मैं को अपनी बीवी समझदा ही नहीं, जड़न दी मेरे नाल शादी थई है, अबू के जौजिया तदा करेंदा ही नहीं, जड़न दी मेरे नाल शादी थई है, मेरे बिस्तरे ते आंदा ही नहीं, जड़न दी मेरे नाल शादी थई है, मेरे हक ते हकूक दा ख्याल नहीं करेंदा। अल्लाह दे पैगंबर, मेरे पुत्र अब्दुल्ला को सदो, जरा पूछो अपनी घर वाली को, घर वाली क्यों नहीं समझदा, अपनी घर वाली दे हकूक दा ख्याल क्यों नहीं करेंदा, आखिर राजी कहनी या वजह क्या है। अल्लाह दे महबूब पैगंबर ने हजरत अब्दुल्ला को सदवाए, जवानों जरा ही हदीस ते गौर कराए, हजरत अब्दुल्ला नबी पाक दे सामने आ गए, आपने फरमाया, अब्दुल्ला मैं को फलां फलां बात तेरे बारे पहुंची है। जी जी अल्लाह दे पैगंबर, ये बात जिवें तुसा सुनी है इवें बात ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने फरमाया, अच्छा वल अब्दुल्ला, ये क्यों तेरे अंदर कमजोरी है। हजरत अब्दुल्ला दा जवाब सुनो लोगो, अज दे जवानां दीआं रातां ते ठेठां दे अंदर गुजर वेंदन, अज दे जवानां दीआं रातां ते मेले मुसीकी दे अंदर गुजर वेंदन, अज दे जवानां दीआं रातां ते चौकां ते चौरस्तियां दे अंदर गुजर वेंदन, अज दे जवानां दीआं रातां ते होटलिंग दे अंदर गुजर वेंदन, अज दे जवानां दीआं रातां ते यारां दी यारी च गुजर वेंदन, अज दे जवानां दीआं रातां ते फेरे टोरे च गुजर वेंदन। नबी पाक दे सहाबी दी बात सुनो, अल्लाह दे पैगंबर दा सहाबी जवाब देवण लगा, जी अल्लाह दे पैगंबर, जिवें तुसा सुने सच सुने वे, अज तक मैं अपनी बीवी दे करीब नहीं गया, लेकिन एक मेरी मजबूरी है। आपने फरमाया, अब्दुल्ला केड़ी मजबूरी है। हजरत अब्दुल्ला जवाब देवण लगे, अल्लाह दे महबूब पैगंबर, अकूमुल लैला व असूमुन नहार, रात मेरी मुसल्ले ते गुजर वेंदी है, दी मेरा रोजे ते गुजर वेंदा है। अल्लाह दे पैगंबर, सारी रात मैं अल्लाह दी इबादत करें, अल्लाह ने जो आखिर जवानी अता की थी है, इन जवानी च अल्लाह ने ताकत ते कुव्वत जो दी थी है, मैं अपने रब दा शुक्र अदा करें, अल्लाह पाक ने जवानी दी है। बड़े बड़े जवान ऐसे हैं लोगों जिन्हों को अल्लाह जवानी दी है, लेकिन उन्होंने जवानियां जाया पिया थी। अल्लाह दे पैगंबर, मैं अपनी जवानी दे अंदर अपनी जवानी दी कदर ही करें, रात सारी मेरी मुसल्ले ते गुजर वेंदी है, बीवी दे करीब वंजन दा टाइम ही नहीं मिलता। अल्लाह दे पैगंबर, नी मेरा रोजे दी हालत च गुजर वेंदे ते रोजे दी हालत च बंदा अपनी बीवी दे हकूक अदा ही नहीं कर सकदा, हकूक सोचिया अदा नहीं कर सकदा, ही मजबूरी दी वजह कोल मैं अपनी बीवी दे हक अदा नहीं कर सकदा, वरना कोई नाराजगी नहीं, कोई गुस्सा नहीं। हुण जरा मेरी तरफ तवज्जो कराए, आपने फरमाया, अब्दुल्ला जरा रोजे घटा गए, रोजाना दा रोजा रखना मेरी सुन्नत नहीं, रोजाना दा रोजा रखना मेरा तरीका नहीं, ये फर्जी रोजे दी बात नहीं पई,
पई आंदी लोगो ए नफली रोजे दी बात आंदी पई है असा ते फर्जी रोजा नहीं से रखदे बहाने वदे गुले ने होंदे अल्लाह पाक ने साडे कोल रमजान भेजे असा ते फर्जी रमजान दी कदर नहीं कीती एडो नफली रोजे दी इतनी पाबंदी है रोजाना नफली रोजे रखदे आपने फरमाया अब्दुल्ला रोजे घटा दे कदई कदई रोजे रखे कर तेरे अखी दा भी तेरे उते हक है तेरे जिस्म दा भी तेरे उते हक है तेरी बीवी दा भी तेरे उते हक है सारे दे हक पूरे कीते कर हजरत अब्दुल्ला हुण इजाजत बैठे मंगदन नबी पाक ने फरमाया अब्दुल्ला अच्छा ही कीता कर हफ्ते च दो रोजे रखी दे कर सोमवार ते जुमेरात दा रोजा रखना मेरी सुन्नत है ए रोजे रखी दे कर यानी महीने दे अठ रोजे बन सन हजरत अब्दुल्ला आखन लगे नहीं अल्लाह दे पैगंबर ए बहुत थोड़े रोजे हैं मैं गुजरा भी इजाजत दियो मैं मजीद रोजे रखना चाहना आपने फरमाया अब्दुल्ला चलो अया मैं 20 दे रोजे रख दे दे कर यानी महीने च त्राए रोजे 13वीं 14वीं 15वीं ने रोजा रखी दा कर आखन लगा अल्लाह दे पैगंबर ए रोजे भी थोड़े हैं मजीद रोजे दी इजाजत दियो मैं मजीद रोजे रखन दी ताकत रखदा आखिर अल्लाह ने जो जवानी दिती है अपने अल्लाह दा शुक्र किवें अदा करा मैं रोजे रखना चाहना नबी पाक ने फरमाया अच्छा अब्दुल्ला सोमे दाऊद रखी दा कर सोमे दाऊद यानी दाऊद अलैहि सलाम जेड़े रोजे रखदे हन एक दिवार रोजा रखदे हन 20 दिवार छोड़ देंदे हन एक दिवार रोजा रखदे हन अगली दिवार छोड़ देंदे हन रोजाना रोजे ना रखे कर एक दिवार रोजा रख्या कर 20 दिवार छोड़या कर ते जेड़े वेले क्याम करना होवे अधी रात दा अधा हिस्सा अल्लाह दा क्याम कीता कर अल्लाह दी इबादत कीती कर सजदे कीते कर ते तिलावत कीती कर हदीस पाक दे अंदर आंदा है जितनी देर तक हजरत अब्दुल्ला अल्लाह दी जमीन ते जिंदा रहन नफली रोजे एक दिवार छोड़ के 20 दिवार मुसलसल रोजे भी रखदे हन नफली रोजे दी अहमियत भी जानदे हन ते सारी जिंदगी तहज्जुद दी नमाज भी नहीं ने छोड़ी तहज्जुद दी नमाज भी अदा करदे हन इवें होनी चाहीदी है जवानी असा ते समझदे हैं केड़ी जरूरत है नफल पढ़न दी असा ते समझदे हैं केड़ी जरूरत है क्याम रमजान करन दी असा ते समझदे हैं भला केड़ी जरूरत है त्रावियां पढ़न दी नफली नमाज है पढ़ो ते ठीक है ना पढ़ो ते गुनाह कोई नहीं केड़ी जरूरत है इन को चीजा को करन दी बियां भी ढेर सारिया मसरूफियात हो जन कम कार भी आंदन लोगो नफली रोजे भी सारी जिंदगी एक रोजा छोड़ के ते अगली निवार रखते रहे फर्जी रोजा भी कदे ही नहीं छोड़िया ते रात दा तहज्जुद दी नमाज भी पढ़ते रहियन इहो जे जवानां दी जे जवानी बन वंजे अज दे दौर दे अंदर अल्लाह अपने रहमतां दे मंग खोल ले सी अल्लाह पाक जवानां दी जवानी च बरकत दे दे सी ही वजह को नबी पाक ने फरमाया शबाब का कबला हरामिक जे अल्लाह पाक तो अगों जवानी दे देवे बुढ़ेपे दे आवण तो पहले पहले बजुर्गी दे आवण तो पहले पहले अपनी जवानी की कदर करनी है किवें जवानी की कदर करनी है यानी जवानी दे अंदर अपने अल्लाह को राजी करना है किवें जवानी की कदर करनी है यानी जवानी दे अंदर अपने रब को मना घिरना है किवें जवानी की कदर करनी है यानी जवानी दे अंदर अपने अल्लाह दे कोल माफिया मांग गिरने यानी जवानी दे अंदर अपने अल्लाह को तौबा कर गिरनी है लोगो रमजान का महीना तौबा का महीना है मगफरत का महीना है रहमत का महीना है जवानों जे तो अल्लाह ने जवानी दी है गप शप की बजाय ये जड़े दो चार रात रह गए ये जड़े दो चार दिवारा रह गए अपने अल्लाह को मनावन की कोशिश करो अपने रब को राजी करने की कोशिश करो अल्लाह की जमीन दे उते अल्लाह पाक को नौजवान बहुत प्यारा लगता है जड़ा जवानी च अपने रब को मनावन की कोशिश करे जड़ा जवानी च अपने अल्लाह को राजी करने की कोशिश करे जड़ा जवानी च अपने रब दे नाल माफिया मंगन की कोशिश करे अपने रब दे नाल यारी लावन की कोशिश करे आपने फरमाया शबाब का कबला हराम है अल्लाह पाक अगर तो तू जवानी दे देवे बुजुर्गी ते बुढ़ेपे दे आवन तो पहले पहले अपनी जवानी की कदर करनी है ते दूजी बात नबी पाक ने सिखाई है आपने फरमाया सिहाता का कबला साका मैक ऐ मेरे प्यारे यार जे अल्लाह पाक तकू सेहत और तंदुरुस्ती दे देवे ते बीमारी दे आवन तो पहले पहले सेहत की कदर करनी है तंदुरुस्ती की कदर करनी है मेरी तरफ तवज्जो करो ते मैं बात मजीद आसान करा लोगो दौलत इतनी बड़ी नेमत नहीं जितनी बड़ी नेमत सेहत
माल इतनी बड़ी नेमत नहीं जितनी बड़ी नेमत तंदुरुस्ती है। जे अल्लाह पाक दी नेमत दी कदर समझनी होवे उन्हां लोगां तो निठा कर जिन्हां दी अखीं ते हैं लेकिन देख नहीं सकदे, उन्हां लोगां तो निठा कर जिन्हां दे कन ते हैं लेकिन सुन नहीं सकदे। जे सेहत दी कदर जाननी होवे उन्हां लोगां तो निठा कर जिन्हां को हाथ ते दित्ते अल्लाह लेकिन हरकत नहीं कर सकदे। जे सेहत जाननी होवे उन्हां लोगां तो निठा कर जिन्हां को अल्लाह लत्तां ते पैर ते दित्ते लेकिन टुर नहीं सकदे। जे सेहत दी कदर जाननी होवे उन्हां लोगां तो निठा कर जिन्हां को अल्लाह ने जुबान ते दित्ती है लेकिन कोशिश करन दे बावजूद बोल नहीं सकदे, कोई गल बात नहीं कर सकदे। जे सेहत को देखना होवे हस्पतालां च डटे हुए मरीज डिठे कर वेंटीलेटर ते लगे हुए मरीज डिठे कर सेहत अल्लाह दी बहुवली नेमत है लोगो। जे इवी बात समझ ना आवे एक बेअंदाज ते गौर करो लोगो, जे सेहत होवे ते बंदा कुछ अपनी मर्जी नाल खा सकदे, सेहत ना होवे ते बंदा मर्जी दी चीज नहीं खा सकदा, सेहत ना होवे ते बंदा मर्जी दी चीज पी नहीं सकदा, सेहत ना होवे ते बंदा मर्जी नाल सफर नहीं कर सकदा, सेहत ना होवे ते बंदा कहीं खुशी गमी च नहीं वज सकदा, सेहत ना होवे बंदा कहीं दुख सुख च नहीं वज सकदा, सेहत ना होवे ते बंदा सुकून दी निंद्र भी नहीं कर सकदा, सेहत ना होवे ते बंदा सम भी नहीं सकदा, सेहत ना होवे बंदा आराम भी नहीं कर सकदा, सेहत ना होवे ते बंदा जी भी नहीं सकदा। लोगो ये लोग खुदकुशियां क्यों पे करेंदे होंगन, अरबां पति लोग करोड़ां पति लोग मालदार लोग पट्ठे नाल लटके हुए मिलदन, मौत आ चुकी होंदी है, मालदार लोग गोलियां खा के मर क्यों वेंदन, मालदार लोग अपने आप को फैर मार के मर क्यों वेंदन, मालदार ते दौलतमंद लोग नहरां च छाल मार के मर क्यों वेंदन। उनकी वजह है अल्लाह ने दौलत दीती है लेकिन सेहत नहीं दीती, अपनी जिंदगी तो तंगन अपनी जिंदगी अजीरन बनी वधी आई ही वजह कोल मौत को गले लाए ने सेहत नहीं मिली। ओए सेहत अल्लाह दी बहुवली नेमत है, तुसा नहीं डिठा जहांगीर तरीन साडे मुल्क पाकिस्तान दा अमीर तरीन इंसान है, इतनी दौलत अल्लाह ने दीती है, साल डेढ़ साल पहले उंदा भीरा अपने आप को फैर मार के आप मर गए। ये खुदकुशी क्यों कीती है, क्योंकि अल्लाह ने दौलत दीती आई लेकिन सेहत नहीं दीती। अल्लाह ने माल ते दिता पैसा ते दिता लेकिन तंदुरुस्ती ते सेहत नहीं दीती। लोगो सेहत अल्लाह दी बहुवली नेमत है। अज तो चंद निवारा पहले इंडिया का एक बंदा है जिंदा नाम मुकेश अंबानी है, हिंदू मजहब दे नाल ताल्लुक रखता है, दुनिया का नवां अमीर तरीन बंदा है, जिंदी दौलत गिणन तो बेशुमार है, जिहड़ा खरबां पति बंदा है, इतनी दौलत है जे अरबां रुपए अपने पुत्र की शादी ते उड़ा छोड़न, जे गुलूकारा को अरबां रुपए दिते। लोगो इतनी बड़ी दौलत का मालिक है ते वीडियो च नजर आंदे पुत्रों का तकरीर खड़ा करें ते अरबां पति दू दुनिया का नवां अमीर तरीन इंसान अखी विचों हंजू वहा के रोंदा बैठे, सारा मजमा गुंडे के रोंदा बैठे। आखिर इंदे रोवण की वजह क्या है, इंदे रोवण की वजह इंदे पुत्र की तकरीर है, इंदे पुत्र की तकरीर च रोवण वाला केड़ा मसला आ, जवाब मिलदा है। लोगो पुत्र जड़े वेले तकरीर करन लगा दुनिया वाले को आखन लगा तुहाकू नाज हो सी सारी दौलत ते, तुहाकू नाज हो सी सारे पैसे ते, लेकिन मैं कोलों पूछो मेरे नजदीक सारी दौलत की कोई कदर नहीं, मेरे नजदीक सगों दौलत की कोई जरूरत नहीं। आखन लगा तुसा समझते हो सो शायद मैं फुला की सेहत से जिंदगी गुजारी है, तुसा समझते हो सो असा खरबों पति लोग हैं, मेरी जिंदगी खुशियां नाल गुजरी हो सी, लेकिन मैं कोलों पूछो ते मैं अपनी जिंदगी कोई खुशी का निवहार नहीं डिठा, मैं कोलों पूछो ते मैं अपनी जिंदगी कोई सुख का निवहार नहीं डिठा। लोग हैरान हैं यार ये दुनिया का नवा अमीर तरीन बंदा है ते उंदा सक्का पुत्र है, अरबा रुपए रुपए हैं खरबा रुपए हैं लेकिन रो रो के खड़ा दे मैं अपनी जिंदगी कोई खुशी का निवहार नहीं डिठा, आखिर इंदी वजह क्या हो सी। जवाब देवन लगा बचपन की उम्र को मैं को एक बीमारी लगी है, अज तक इलाज करवा करवा थक गए हैं, अज तक दौलत ला ला थक गए हैं, लेकिन अल्लाह ने सेहत नहीं दीती, मेरे को तंदुरुस्ती कह नहीं, यही वजह को मेरी जिंदगी अज तक कोई खुशी का निवहार नहीं आया। लोगों माना समझ आता है खुशी भी होंगी है ते सेहत नाल तंदुरुस्ती दे नाल खुशी होंगी है, जिंदगी सुकून वाली गुजरती है ते सेहत नाल। माना समझ आया लोगों,
पैसे च सकून नहीं आता, दौलत च सकून नहीं आता, अल्लाह की अता करदा सेहत तंदुरुस्ती सकून आता है। ही वजह को अल्लाह के सोने नबी पाक ने फरमाया सेहत का कबला साकम एक, जे अल्लाह पाक तक सेहत दे देवे, माल नहीं दिता तो रब दे शिकवे वदा करें, अल्लाह पाक ने तक सेहत दी है, पैसे नहीं दिते अपने रब दियां शिकायतां वदा लें, ना लाया कर अपने रब दियां शिकायतां ते ना कीते कर अपने अल्लाह दे शिकवे। अल्लाह पाक ने जे तक सेहत दी है, बीमारी दे आवण तो पहले पहले इन सेहत की भी कदर करनी है, इन तंदुरुस्ती की भी कदर करनी है, तो अपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है। पहली बात नबी पाक ने फरमाई शबाब का कबला हराम है, जे अल्लाह पाक जवानी दे देवे ते बुढ़ेपे ते बुजुर्गी दे आवण तो पहले पहले अपनी जवानी की कदर करनी है। ते दूजी बात नबी पाक ने सिखाई, आपने फरमाया सेहत का कबला साकम है, जे अल्लाह पाक सेहत अता फरमा देवे, तंदुरुस्ती अता फरमा देवे, बीमारी दे आवण तो पहले पहले सेहत की कदर करनी है। ते त्रीजी बात नबी पाक ने सिखाई, आपने फरमाया वा फिराग का कबला शोगल, जे अल्लाह पाक फुरसत दे चंद लम्हे ने देवे, वेला टाइम मिल वे, थोड़ा जिया वक्त मिल वे, गीबत जाया ना कर दिता कर, चुगली करें दे करें दे, वो वक्त बजा ना छोड़ा कर, गेम खेदे खेड दे, अपना वक्त तबाह ना कर छोड़ा कर, कहीं ते इल्जाम ते बोतान लेंदे हो, अपना वक्त जाया ना कर दिता कर, जे अल्लाह पाक तक फुरसत दे चंद लम्हात दे देवे, ते मसरूफिया तो पहले पहले इन अपने वक्त की भी कदर करनी है, इन फुरसत दे लम्हात की भी कदर करनी है। त्रै बातें ठीक है, इंशाल्लाह ये आखिर करें ऐलान, अल्लाह खैर करे, करें सारे त्रै बातें ठीक है। पहली बात अल्लाह जवानी देवे ते बुजुर्गी दे आवण तो पहले पहले बोलो मेरे जिम्मे सारा कुछ है, मेरे जिम्मे है, तो पीछे मैं शुरू तैयार आना बाद मैं ब्रेक नहीं लाता, हाँ भाई बटन सटिया मौली साहब का, तो मौली साहब लगा रहा माशाल्लाह, तो वो लाता रहा, मेरे जिम्मे तो बाद मैं इंशाल्लाह जारी रखता, जे तुहाड़े जिम्मे ही कुछ तो बाद दसो, हाँ अल्लाह पाक जवानी देवे ते बुजुर्गी तो पहले पहले जवानी दी, जेको जेको नहीं ना आंदा वो नाल वाले को सुन के बोल पवे, जे अल्लाह पाक जवानी दे देवे ते बुजुर्गी तो पहले पहले जवानी दी, सारे बोलो तुसा ज़्यादा थके बैठे हो सो मेरे को, लेकिन यकीनी बात यह है तकरीबन जोहर के करीब तक मैं मुसलसल क्लास पढ़ाई रोदे नाल, वल मैं सफ़र करके आया, मैं हूँ चोटी बाला के करीब एक तकरीर करके आया बैठा हूँ तेरे सामने, हूँ दूजी तकरीर ये करा पे वह रात का, हूँ मैं पैंतरी ब्लाक भी करनी है, तो मैं शायद तेरे नालों ज़्यादा थका हुआ उसा, तो परेशान नहीं थी होना, अल्लाह जवानी दे देवे तो बुजुर्गी दे आवण तो पहले पहले जवानी दी, हूँ तो सारे अलाओ ते अल्लाह पाक सेहत दे शिकवे ना किते कर, अल्लाह फिलानी शैन दी, कई बंदे ना ओ पूरी जिंदगी उन्हां दी छान वर अल्लाह फिलानी शैन दीती फिलानी शैन दीती फिलानी, शिकवे रब दे शिकायतां रब दे, अल्लाह दा बंदा अल्लाह तक दौलत दे दे व्या सेहत नाल क्या करें, ओ दौलत दा सारे इलाके दे, मेरा कोटद्दू दे नाल तालुक है, कोटद्दू दे सारे इलाके दे मियां मोहसन कुरैशी साहब फौत थी गए, MNA बने, इलेक्शन लड़े 2008 दा गालबन इलेक्शन आ, इलेक्शन लड़िए पीपल पार्टी के MNA बन गए, MNA बनन तो बाद ऐसी बीमारी लगी है कौमें च लगे गए, गौर कराए कौमें च लगे गए, वादे मुआदे किले गए, 5 साल पीपल पार्टी की हुकूमत रही है, पूरे 5 साल मियाँ साहब कौमें च रही, कहीं अख संभाल के भी नहीं डिठी, अख संभाल के भी नहीं डिठी, हुकूमत मुक गई है, चंद महीने बाद मियाँ साहब की जिंदगी मुक गई है, MNA बन गए हैं, वफाकी वजीर बन वजे ना, MNA बन गया, वजारत मिल वजे, उन्होंने बीवी को मिल गई है, उन्होंने को भी मिल वजे, लेकिन नहीं मिली, MNA बनन तो बाद भी एक दीवार असम्बली का मुँह नहीं डिठा, एक दीवार असम्बली दाखिल नहीं थे, माना समझ आंदे लोगो उहदे ते दौलत वड्डी चीज़ नहीं आंदे, अल्लाह की अता करदा सेहत अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत, अल्लाह ने तो गरीब बनाए कोई मसला नहीं, तू अपने घर सुमदा तो सुकून ना ले ना, उन्हों को पुछ जिन्हों को रात का सुमन का सुकून नहीं मिल, गोलियां खा के सुमना पाते क्या फायदा ऐसी दौलत का, जेडे अपनी मर्द कई बंदे बैठे होते हैं यार दिल ते बहुआ दे मिठी चीज़ खावा दे क्या करा शुगर को मजबूर आ अदन यका नहीं आते, बोलो ये गोश्त मैं नहीं खा सकता सी, मैं BP का मरीज हाँ, अदन यका नहीं आते अदन ना, बस अल्लाह पाक ने सेहत दी है तो अपने अल्लाह का शुक्र अदा कर, पहली चीज समझाई हम अल्लाह दौलत अल्लाह पाक जवानी देवे ते बुजुर्गी और बुढ़ेपे तो पहले जवानी दी, बोलो
जो जवान ने बजुर्गों को हूँ चिंगदा वही देख हूँ रोंदा वही देख हूँ तुरीदा नस देख हूँ ठांदा वही देख आदन यगा नहीं आते माना समझ आया जवानी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत। दूजे नंबर से अल्लाह पाक सेहत दे दे ते बीमारी दे आवन तो पहले पहले सेहत दी भी सारे बोलो सारे नीवे लेंदे वात बोल वेंदे वे सेहत दे वे अल्लाह बीमारी दे आवन तो पहले सेहत दी ते त्रीजे नंबर ते अल्लाह फुरसत दे चंद लम्हात दे दे वे थोड़ा जहा वेला टाइम मिल वे ते फुरसत दे लम्हात मसरूफीयत दे अंदर तब्दील थीवन तो पहले पहले अपने टाइम दी भी बुलेंदे नहीं वे गीबत जाया नहीं कर देना बल्कि अल्लाह का जिक्र किया कर। अच्छा सारी जबान पता क्या उल्ट चलती उल्ट जिक्र करने की बजाय दरूद पढ़ने की बजाय कुरान की तिलावत करने की बजाय माफ़ी मंगने की बजाय तौबा करने की बजाय गीबत चुगली इल्ज़ाम बहुत कई बंद आदत है सुबह सवेर जो थीवनी है ना कोई बंद गुले अज फिलाने ते तबसरा करना है फिलाने ते भला जेड़ा बंदा अगो लंघे ना अल्लाह भावें ही को माफ़ी कह नहीं बस कोई गुजर पे कोई नेक आ कोई बद्ध आ कोई किवें आ तबसरा कीतस उन तो कुछ डिस्कस कीतस उनकी जिंदगी देते अच्छा ए ई थी आओ सी ए ई थी आओ सी ए ई थी आओ कोई कहीं दे नाल वेंदा पे ते उन्हां दे नाल तुरन ते तबसरा जिंदगी दे अंदर तबसरा बहु है और कमेंट्स बहु हैं इल्ज़ाम बहु हैं बहुतान बहु हैं अपनी तरफों ख्यालात बनावने और उन्होंने अपनी तरफों जवाबात और लोगों के उत्ते फिट कर लेने। मेरे अजीजो अल्लाह पाक जे वक्त देवे ते मसरूफियत तो पहले पहले अपने वक्त दी तौबा करनी चाहिए। कई बंदे रोज़ा रख के भी गीबत को नहीं बचते चुगली को नहीं बचते झूठ को नहीं बचते फ्राड को नहीं बचते चस्का बिना खड़ा चस्का उन्होंने जबान को सुकून ही नहीं आता दिल को चैन करार ही नहीं मिलता जब तक वो कहीं दा गोश्त ना खावन कहीं भिरा दा मुर्दार गोश्त ना खावन उन्हों को सुकून नहीं आता। मेरे अजीज अपनी जबान पर कंट्रोल रख्या कर और अपने सोच पर कंट्रोल रख्या कर अपने दिल दिमाग पर कंट्रोल रख्या कर अल्लाह पाक जे फुरसत दे चंद चंद लम्हा दे ते मसरूफियत तो पहले पहले अपने वक्त दी। बस मैं मुख्तसर पे करना चौथी बात नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जी अल्लाह पाक दौलत दे देवे माल दे देवे पैसा दे देवे ना ते गरूर ते तकब्बुर च नहीं भरी जाना मुतकब्बर नहीं बन वेना मगरूर ये नहीं कि इंसान को इंसान ही ना समझे अल्लाह पैसा दे दिता है बंदे को बंदे ही ना समझे नहीं नहीं अल्लाह दौलत दे देवे तंग दस्ती दे आवन तो पहले पहले गुरबत दे आवन तो पहले पहले फकीरी दे आवन तो पहले पहले उन दौलत की कदर करनी है। पंजवीं और आखिरी बात अल्लाह ताला दे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया इमामुल हुदा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सारे पढ़ो दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया हयात का कबला मौत एक जे अल्लाह पाक जिंदगी देने में मौत दे आवन तो पहले पहले अपनी जिंदगी दी कदर करनी है लोगो ये जिंदगी भी अल्लाह दी मौली नेमत है मेरी तरफ तवज्जो कराए अख एक बारी अल्लाह दे देवे जे अख खराब भी थी वने ते बन वेंदी है अल्लाह पाक कान दितन जे समात कमजोर भी थी वने ते आला लग के ठीक थी वेंदी है हजरत दी वकार हाथ अल्लाह दी नेमत है जे हाथ खराब भी थी वन ठीक भी हो सकदन हाथ कप्या भी वने भी हाथ लग सकदा है ये लत्तां भी अल्लाह दी बहुनी नेमत है जे लत कटी भी वने मसनूई तौर ते लत लग सकदी है लेकिन एक अल्लाह दी नेमत ऐसी है जड़ी एक बारी कहीं को मिल वे जड़े वेले ओ डैमेज थी वे दोबारा नहीं मिलती अल्लाह दी एक ऐसी नेमत है जड़ी एक बारी कहीं को मिल वे जड़े वेले ओ खत्म थी वे डुप्लीकेट नहीं बनती उनके अलावा कोई उनके नाल दी नहीं बनती उन नेमत का नाम जिंदगी है लोगो ये जिंदगी जड़े वेले एक बारी मिल वे दोबारा ये नहीं मिलनी आँदी जिंदगी एक बारी सह मुक वन ये दोबारा सह नहीं मिलने आते जे जिंदगी दे सह एक बारी अता अल्लाह ने कर दितन दोबारा रो रो के भी कोई मंगे ते नहीं मिलने दौलतां भी कोई खर्च करने ते नहीं मिलने करोड़ा रुपए कोई लावे ते वत भी नहीं मिलने अरबा रुपए कोई लावे ते वत भी नहीं मिलने बल्कि हदीस ते जरा गौर करो बात आसान तरीके नाल समझ आ वे अल्लाह दे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम दे प्यारे साथियन जिन्हां दा नाम सैयदना हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु है ओ ते मैदान
نے شہید ہو گئے حضرت عبداللہ دی شہادت اللہ کو اتنی پسند آئی ہے لوگوں اللہ پاک نے اپنے سامنے عبداللہ کو ملائے اللہ پاک نے آفر دیتی ہے عبداللہ کو عبداللہ مانگ کیا مانگن جاویں حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اللہ دے کولوں جڑی چیز منگی ہے اوہا چیز دی اہمیت میں تو کوں سمجھن لا بیٹھا حضرت عبداللہ اللہ کو آکھن لگے اللہ جے کچھ دیون چاویں ایک واری دوبارہ دنیا تے بھیج دے ایک واری ولاؤ زندگی دے دے ہن میں کوں پتہ لگے او زندگی دے ایک ایک سا دی کتنی وڈی قیمت آئی ہن میں کوں پتہ لگے او زندگی دے ایک ایک لمحے دی کیجڑی وڈی قیمت آئی اللہ ایک واری زندگی دے دے دوبارہ تیرے رستے چ قربان تھی کے آون چاہاں دوبارہ تیرے رستے شہید تھی کے آون چاہاں حضرت عبداللہ اللہ دی جنت وچ ونجن تو بعد وی جڑی چیز منگدے بیٹھن او اوہا چیز منگدے بیٹھن جو تہاڈے میرے کول موجود ہے او نعمت زندگی ہے او نعمت سائیں لوگو اس سا دے اندر اپنے اللہ کو راضی کر ہو سکدا ہے رمضان ملے اگلا رمضان ملے یا نہ ملے کتنے ایسے لوگ ہن پچھلے سال جن میں کیڑی بات کراں لوگو پتہ نہیں اگلے لمحے چ ہونا یا نہیں پتہ نہیں اگلی نیوار ہونا یا نہیں اپنی ہر نیوار کو آخری نیوار سمجھ اپنے ہر رات کو آخری رات سمجھ اپنے ہر روزے کو آخری روزہ سمجھ اپنی ہر نماز کو آخری نماز سمجھ اپنی ہر سحری افطاری کو آخری سحری افطاری سمجھ اپنے ہر عمل کو آخری عمل سمجھ اپنے ہر قیام کو آخری قیام سمجھ اپنی ہر تلاوت کو آخری تلاوت سمجھ اپنے ہر سجدے کو آخری سجدہ سمجھ ہی وجہ کل نبی پاک نے فرمایا حیات کا قبل موتک جے اللہ پاک زندگی دے لے وے موت دے آون تو پہلے پہلے ہی زندگی دی قدر کرنی ہے میں آخری پیغام دیواں تے اپنی بات ختم کراں تو اپنا آپ سنبھالی جل تو اپنا آپ سنبھالی جل دنیا وچ یار وفا کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر والا ایک ایک جملے تے غور کر ایک ایک لفظ تے غور کر ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر والا اے دنیا مطلب داراں دی اے زندگی چار دیواراں دی اے دنیا مطلب ایک واری کہیں دے کام نہ ساری زندگی دے نیکیاں اوپیاں ویندن ایک واری کہیں دا کام نہ کر ساری زندگی دے احسانات اوپے ویندن اور اے دنیا مطلب داراں دی دنیا ہے جڑے آدن تیرے نال مرسوں تے تیرے نال جیسوں مرن تو بعد او جنازے تے بھی نہیں اندے جے جنازے تے آمن بھی سہی احسان لا کے اندن مرن تو بعد او لوگ قبراں وی بھل ویندن ہی وجہ کول میں درخواست گزارش بیٹا کریں نا انہاں یاراں تے مان نہ کریں انہاں تعلقات تے مان نہ کریں کیونکہ دنیا بڑی مطلب داراں دی دنیا ہے اے دنیا مطلب داراں دی اے زندگی چار دیواراں دی اے زندگی چار دیواراں دی دے چھوڑ خوشامد یاراں دی دے چھوڑ خوشامد یاراں دی اوے جنہ لاون حق دارا کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر والا کوئی نہیں اے ملنی عمر والا کوئی نہیں اوے جدن لے سے قبر چ ڈیر آئے مت ہو بھی یار اندھیر آئے جدن لے سے قبر چ ڈیر آئے مت ہو بھی یار اندھیر آئے عملان دا دیوا بالی جل نیکی دا دیوا بالی جل توبان دا دیوا بالی جل عملان دے باج بچا کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر والا کوئی نہیں اوے میری گال تو بندے آ بھلاویں نا ایویں سایو وقت ونجاویں نا ایویں سایو عمر ونجاویں نا ایویں سایو عمر ونجاویں نا دے غفلت چھوڑ سیاں بن دے غفلت چھوڑ سیاں بن کیوں وچوں قبر دے ولان دا راہ کوئی نہیں وچوں قبر ایک واری جڑا قبر وچ گئے ول کدا نہیں ولیا وچوں قبر دے ولان دا راہ کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر والا کوئی نہیں تو اپنا اے لوکاں کو ودا سنبھلے نے تے لوکاں کو ودا تیار
करें अपने आप को संभाल। तू अपना आप संभाली जुल दुनिया में यार वफा कोई नहीं, एक बार हयाती रब दे दे ए मिलनी उमर वाला कोई नहीं, ए मिलनी उमर वाला कोई नहीं। हयात का कबला मौतिक आपने फरमाया अल्लाह ने जिंदगी दी है, मौत दे आवन तो पहले पहले इन जिंदगी की कदर करनी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो दुआ है जो कोई सुना सुनाया अल्लाह अमल करन दी तौफीक अता फरमावे। सारे प्यारे भाई हाफिज़ ज़काउर रहमान साहब, कारी ज़काउर रहमान साहब, अल्लाह ताला उन्हां दा कुरान सुनावना कबूलो मंजूर फरमावे, तुहाडा सुनना कबूलो मंजूर फरमावे। और अल्लाह पाक ए महफिल और ये प्रोग्राम और ये मामलात क्याम स्याम तुहाडे और सारे वास्ते ज़रिया निजात बनावे। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।